आज अपन बात करेंगे हार्ट साउंड के बारे में। हार्ट साउंड, हार्ट क्या होता है? हार्ट होता है अपने बॉडी का सर्कुलेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ आवर ह्यूमन बॉडी। अब इसके बारे में बात करेंगे अपन हार्ट साउंड के बारे में कि जो हार्ट के अंदर ब्लड फ्लो होता है, तो हार्ट क्या पूरी बॉडी का जो ब्लड है वो फ्लो करता है, पंप करता है। तो जो वो उसमें पंप होता है, तो जो उसकी ध्वनि निकलती है, जो उसकी वॉइस आती है, जो उसकी आवाज़ आती है, वही हार्ट साउंड होती है, जिसको अपन नॉर्मली स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। ठीक है। अब बात करेंगे अपन हार्ट साउंड में कितने प्रकार के हार्ट साउंड होते हैं और कौन कौन से नॉर्मल हैं, कौन कौन से अब नॉर्मल हैं। तो इसमें S1, S2, S3, S4 चार प्रकार के हार्ट साउंड होते हैं। ये दो तो नॉर्मल होते हैं और ये दो अब नॉर्मल होते हैं। ठीक है। नॉर्मली ये दो ही सुनाई देते हैं। S1 को अपन लब कहते हैं, S2 डब कहते हैं। ठीक है। इसके बाद अपन बात करेंगे कि अपन पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं हार्ट को। ये अपन नॉर्मली इसका स्ट्रक्चर समझते हैं। इसका स्ट्रक्चर है राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। यहाँ वॉल होते हैं। ये ट्राइकस्पिड, इधर ट्राइकस्पिड, इधर बाइकस्पिड, और इधर पल्मोनरी वॉल और इधर एरोटिक वॉल। इन दोनों वॉल को अपन सेमिन्यूलर वॉल कहते हैं, इनको अपन एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल कहते हैं। ठीक है। अब इसी से अपन समझेंगे कि S1 साउंड कहाँ से आता है, S2 साउंड कहाँ से आता है। ठीक है। जो फर्स्ट साउंड होता है S1 साउंड है वो निकलता है अपने जब राइट एंड लेफ्ट, ये जो जो राइट है, ये राइट और लेफ्ट, ये जो ये वॉल है यहाँ पे इस जगह, ये जब क्लोज होते हैं तब ये अपने S1 साउंड आता है। ठीक है। ये दोनों वॉल। और S2 साउंड आता है जब ये सेमिन्यूलर वॉल होते हैं, ये वाले एरोटिक और पल्मोनरी। ठीक है। ये वॉल होते हैं तब ये अपने ये S2 साउंड आता है। ठीक है। S3 जिसको अपन वेंट्रिकुलर गैलोप कहते हैं, जो S3 अपने अपने ये S3 साउंड होता है ना, वो मतलब कंजस्टिव हार्ट फेलियर की कंडीशन होती है, कंजस्टिव हार्ट फेलियर, तो उसकी कंडीशन में S3 सुनाई देता है। और S4 आता है जो कार्डियक हाइपरट्रोफी, उसकी कंडीशन में ये S4 सुनाई देता है। ठीक है। तो उसके बारे में अपन बात करेंगे बाद में। पहले अपन इसको समझ लेते हैं थोड़ा एक ट्रिक के माध्यम से कि याद करने का तरीका है। ये देखिए MTAP, मैनी थिंग्स आर पॉसिबल, मिट्रल वॉल, ट्राइकस्पिड वॉल और ये अपने एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल। ठीक है। मिट्रल, ट्राइकस्पिड, एट्रियो और पल्मोनरी, चार वॉल हैं। इन चारों वॉल को अपन इस तरीके से याद कर सकते हैं।